क्या आप भी छींक को दबाते हैं? छींक को दबाने से शिरो आरती यानी सिर दर्द होता है। इंद्रिय दुर्बलता यानी इंद्रियों की कमजोरी होती है। मन्यास्तंभ यानी गर्दन में अकड़न और अर्दित यानी मुख पक्षाघात, जिसको फेशियल पैरालिसिस भी कहते हैं, जैसी समस्याएं हो सकती हैं। इसके मुख्य उपचार प्रभावशाली हर्बल धूम्रपान करना चाहिए। अंजन यानी आंखों में सुरमा को लगाना चाहिए। नस्य यानी नाक में औषधि का प्रयोग करना चाहिए। अर्कविलोचन यानी कुछ सेकंड के लिए सूर्य को देखना चाहिए। स्नेहन और स्वेदन यानी तेल मालिश के द्वारा भी उपचार कर सकते हैं। ये सभी जानकारी आचार्य वाग्भट्ट द्वारा रचित अष्टांग हृदयम से ली गई हैं। अगर आपको यह जानकारी उपयोगी लगी हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें।